क्या हमें छींक रोकनी चाहिए या नहीं, और अगर रोकते हैं तो उसका इम्पैक्ट नेगेटिव होता है या पॉजिटिव। देखिए, स्नीज रोकना हमारे लिए बेहद डेंजरस हो सकता है, क्योंकि छींक रोकने से हमारे शरीर के दूसरे ऑर्गन्स पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। दरअसल छींक बहुत तेज स्पीड में आती है। ऐसे में जब हम छींक रोकते हैं तो वो प्रेशर हमारी नाक या गले के सेल्स पर दबाव डालता है और उन्हें हार्म पहुंचा सकता है। छींक आने के दौरान हमारे नॉस्ट्रिल से तेज स्पीड में हवा बाहर आती है। अगर आप छींक रोकते हैं तो ये सारा दबाव हमारे ऑर्गन्स की ओर मुड़ जाता है। इससे सबसे अधिक नुकसान कान को हो सकता है, और हो सकता है कि ऐसा करने से आपके ईयर ड्रम्स फट जाएं और आपके सुनने की पावर खत्म हो जाए।